उन्नत दुग्ध उत्पादन इकाई नस्ल गिर एवं साहिवाल। अब अपने बुक में निकाल के देखना, कृषि उत्पादन एवं प्रबंधन में जो दुग्ध उत्पादन वाला है ना, उसमें देखना ये नस्ल लिखा हुआ है हाइब्रिड, जो साहिवाल है ना। और भैंसों में मुर्रा जाति जो होती है ना, वो सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और फ्रेजियन साहिवाल जो है वो गाय की नस्ल होती है, जो बहुत अच्छी नस्ल होती है। सारी चीज लगे हुए हैं पनीर बनाने के लिए भी पनीर मशीन है आपका। पनीर का कैसा मशीन होगा भैया? वो आपका एक रहता है सांचा से ऊपर से प्रेस करते हैं। अच्छा, प्रेस करके उसका पानी निकाल देते हैं। अच्छा अच्छा, दबा देते होगे, प्रेस करना, वही तो सबसे मेन चीज़ है सर। फाड़ दिए उसके बाद उसका पानी निकालना। पनीर का आजकल बहुत ज़्यादा वो चल रहा है ना। पनीर के कितने सारे आइटम बनते हैं ना। जहाँ भी होटल्स में जाओगे सबसे ज़्यादा कौन सा आइटम ज़्यादा रहता है? पनीर का। पनीर का पूरा एक वैरायटी रहता है सब्जी का, पता है कि नहीं। और जितने भी सब्जियों के अलावा बहुत सारे स्टार्टर फूड में होता है ना, पनीर चिली, पनीर के चिप्स, पनीर का बारबेक्यू, बहुत सारी चीज़ें खाऊंगी। तो पनीर से बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं और वो निकलता है दूध से ही। अगर दूध का उत्पादन कर रहे हैं हम, तो पनीर का आसानी से व्यापार कर सकते हैं, है ना।